एनिमल किंगडम में अक्सर ऐसी घटनाएं देखने को मिलती हैं जिसके बारे में कल्पना करना भी मुश्किल है। कुछ साल पहले सैम डेविस नाम के एक फोटोग्राफर ने उड़ते हुए हेरॉन बर्ड की तस्वीर ली थी। बगुला को ही हेरॉन बर्ड कहते हैं। इस बर्ड के पेट में से एक स्नेक ईल लटक रही थी और मजे की बात तो ये थी कि वो ईल असल में जिंदा थी। इस ईल का हेरॉन बर्ड ने पानी में से शिकार किया होगा और वो उसे खाने के बाद हवा में लेकर उड़ गई होगी, लेकिन फिर ये ईल उसका पेट फाड़कर बाहर कैसे निकल आई, यही तो एनिमल किंगडम की खास बात है। ऐसे कई एग्जाम्पल्स एनिमल किंगडम में मौजूद हैं जहां पर एक प्रे खुद को बचाने के लिए प्रीडेटर का भोजन बनने के बाद भी बच निकलने की कोशिश करते हैं। एक स्नेक ईल को जब भी कोई शिकारी अपना भोजन बनाता है तो वो सीधे उसके पेट में पहुंच जाती है। ऐसे में ईल को शिकारी चबा नहीं पाता और वो पेट में भी जीवित रहती है। स्नेक ईल की पूंछ एक डिगिंग